चलो जल्दी से मैं ये बड़े वाले फोन को ले लेती हूँ। लेकिन ये क्या, भैया ने तो मुझे फिर से बड़ा वाला लेने से मना कर दिया, बल्कि मुझे छोटा वाला ही को बोला। चलो मैं ये छोटा वाला ही ले लेती हूँ। चलो अब इसे खोल कर देख लेती हूँ। अरे वाह, इसमें तो चॉकलेट है। ये तो खाने में बहुत ज्यादा बढ़िया है। मुझे तो मजा आ गया। चलो अब मैं ये बड़ा वाला फोन ले लेता हूँ, लेकिन मैं जब तक इसको लेता हूँ तब तक आप लोग पैसे और माँ में से किसे पसंद करोगे? माँ को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करोगे और आई लव यू मोम कमेंट करोगे। अरे वाह, मुझे बड़ा वाला फोन मिल गया। चलो मैं इसमें से आधा छोटी को दे देता हूँ और इसे खा लेता हूँ।